ये मादी काबरी बच्चे हैं, नर जो है इसका उड़ गया है। एक ये काबरे का जोड़ा है, काला काबरा नर, या मीरन काबरी मादी लगी हुई है उसके साथ, अंडे दिए हैं। देखिए काले खाल का जोड़ा है। खास नहीं बच्चे निकले हैं, ये अंडे चेंज करूँगा इन्होंने। एक ये काबरे का जोड़ा देखें, जिनर है, मादा अंडों पे बैठी हुई है। ये लाल शराजी का जोड़ा है। काले मैना दक्कल का जोड़ा है। लालवन शराजी का जोड़ा है, अंडेदार का। एक जोड़ा ये इन्होंने लगाया हुआ है काबरों का, जर्द काबरी मादा है, लाल पटे इस टाइप का काबरा टाइप का नर है। जोड़ा ये है। काबरे का जोड़ा बच्चे देखें। ठीक है, खाली शराजन मादी है, चुप नर है, काला चप। ये एक शराजी है, चपट्टा निकला हुआ इनका। एक काले देसियों का जोड़ा है। एक लाल शराजी है, उसके साथ ये दूधिया डला हुआ है। एक जोड़ा ये बच्चे निकले हैं इसके। एक काबरे का जोड़ा है। एक काबरे का जोड़ा ये है।